Assalamu alaikum. In this video, I am going to describe you what is mean by position vector or just question position vector involved होता है उस question को solve किस तरह किया जाता है. First of all, what is mean by position vector? Position vector is a vector which start from the origin. Vector which start from the origin. Such type of vector is said to be position vector. ठीक है. So most of the time exam में लिखा होता है position vector A, position vector B, position vector C, position vector P, Q, X, Y, Z. तो वो किस तरह से हम लोग बनाते हैं. For example, अगर exam में question में लिखा है position vector P. So what does it mean? Position vector P is 3 and minus 1. The upper one is x and the lower one is y. ये आपको बताना चाहिए column vector में. Position vector P is 3 and minus 1. What does it mean? Position vector, whenever they are talking about the position vector, it means they are talking about the vector which start from the origin where O is the origin. For example, अगर मैं इसको practically बनाऊं तो कैसे बनेगा? ये हमारे पास origin है, जहां पे x axis और y axis intersect करता है, that part is called origin. 3 minus 1, for example 1, 2, 3, and minus 1, that is point P, this is vector OP. That vector which start from the origin is called position vector. Hope the position vector is clear to you. Hope the position vector is clear to you. Now, I am giving you an example, ye kis tarah se position vector aap solve karenge. For example, क्वेश्चन है आपके पास पोजीशन वेक्टर ए इज 2, 5, पोजीशन वेक्टर बी इज 5 and minus 1, they're asking to find vector AB in the first part, and in the second part they are asking to find magnitude of vector AB. Now these two parts are interlinked with each other, और ये normally आपके पास paper में आते हैं question. अगर आपको first part नहीं आएगा, हालांकि second part is very simple, magnitude of vector AB, लेकिन अगर first part आपको नहीं आएगा, you are not able to complete the second part. So they are asking to find vector AB. Given क्या है question में? Position vector A. Position vector A means OA, as we have discussed. Position vector means vector which starts from the origin, where A is, O is the origin. OA is equals to 2, 5. Then position vector B. Position vector, when the word position vector is there, it means it's a vector which started from the origin. O is the origin. OB is 5 and minus 1. They are asking to find vector AB. Column vector AB. अब AB find out करने के लिए, आपको describe करने के लिए, मैं इसकी पहले diagram बनाता हूँ rough. This is the origin. 2, 5. 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 5 is over here, for example. This is vector, position vector B. ठीक है, 2, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5. जनरली मैंने काउंट कर लिया, आप रफ बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है, कोई जरूरत नहीं है काउंट करने की भी. पोजीशन वेक्टर बी, ये इट वाज पोजीशन वेक्टर ए, 2, 5. पोजीशन वेक्टर बी, 5 माइनस 1, 1, 2, 3, 4, 5 माइनस 1, इट इज पोजीशन वेक्टर बी, मीन्स ओ बी. ओ ए इज 2, 5, OB is 5 minus 1. Okay. Now they are asking to find vector AB. They are asking to find vector AB. A vector AB find out कर लें आप लोग by head to tail rule. AB अगर find out करना है तो इसका मतलब है आपका answer A से start होना चाहिए और B पे end होना चाहिए. जैसे कि इससे पहले वाली videos में हमने discuss किया था. तो A से vector start हो रहा है, it's equals to
AO plus OB, AO plus OB, A से स्टार्ट हुआ, B पे एंड हुआ और बीच में हेड टू टेल ज्वाइन हुआ। अच्छा जी, अब हमारे पास क्वेश्चन में AO गिवन नहीं है, हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है OA। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन OA एंड AO? अगर डायरेक्शन चेंज हो जाए तो क्या फर्क आता है? अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास पोजीशन वेक्टर A है तो इसका मतलब है OA, अगर OA 25 है तो AO हमारे पास क्या होगा? AO विल बी इट्स नेगेटिव वेक्टर, इट विल बी -2 एंड -5। ठीक है, बिकॉज ऑफ द डायरेक्शन अगर OA से AO में कन्वर्ट करोगे आप तो उन दोनों के साइन चेंज होंगे, x के भी और y के भी, नेगेटिव वेक्टर बन जाएगा वो। ठीक है, सो AO विल रिप्लेस बाय -2 एंड -5 प्लस OB, OB हमारे पास गिवन है सिंपल 5 एंड -1, इसको ऐड कर लें, 5 माइनस 2 यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, 5 माइनस 2 विल बी 3, x को x के साथ और y को y के साथ, -5 -1 -6, ये आ गया आपके पास वेक्टर AB। सो इज देयर एनी कन्फ्यूजन? सो AB इज क्लियर टू यू? ठीक है, तो AB के बाद हम लोगों ने मालूम करना है मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB, व्हाट डज इट मीन, सॉरी, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB का फॉर्मूला क्या है? किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड मालूम करना हो तो फॉर्मूला है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB, दिस इज कॉल्ड मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर AB, दिस मॉडुलस शोज इट ऑलवेज गिव्स द पॉजिटिव आंसर। ठीक है, अच्छा जी, द अपर वन इज सेट टू बी एक्स एंड द लोअर वन इज सेट टू बी वाई, तो ऊपर हमारे पास 3 है, नीचे हमारे पास -6 है। ठीक है, तो एक्स विल रिप्लेस बाय 3 और वाई विल रिप्लेस बाय -6, 3 स्क्वायर 9, 6 स्क्वायर 36, आंसर विल बी 45। अच्छा जी, अब इसको और फर्दर किस तरह से हो सकता है, अगर वो कहें कि 45 को फर्दर आप लोग जो है वैल्यूएट करें एंड गिव योर आंसर इन पी रेडिकल, क्योंकि नंबर पे चला गया लेकिन फिर भी समझा देता हूँ। है, चलो कर देते हैं, 45 इज 3 1 3 5 5 1, तो 45 का प्राइम फैक्टर हुए 3 3 5। ठीक है, अब हमारे पास स्क्वायर रूट में पावर 1/2 होता है, तो इसका मतलब जब किसी भी नंबर का पेयर बन जाएगा तो वो रूट से बाहर हो जाएगा और जिसका पेयर नहीं बनेगा वो रूट के अंदर रहेगा। तो पी रेडिकल क्यू की फॉर्म में क्या है? 3 रेडिकल 5, दिस इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द स्क्वायर रूट। ओके, होप यू लाइक इट, अगर आपको समझ में आई है तो मोर वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।